वृत्ति प्रभाकर वृत्ति प्रभाकर ग्रंथ में पेज नंबर 241 और 241 पेज के ऊपर 20 नंबर का शीर्षक है विषय उपहित और उपहित चेतन के अभेद में शंका समाधान बराबर तो विषय उपिचेतन चेतन और मतलब अंतकरण का परिणाम स्वरूप जो घटादि आकार वृत्ति चाहे वृत्ति हो उस आकार, इदमाकार आकाराकार वृत्ति चेतन जब दो विषय और उपाधि एकत्र आती है तो उन चेतन का क्या होता है अभेद होता है ये सिद्धांत है उसी के बारे में और शंका समाधान चलेगा यद्यपि इदमाकार प्रत्यक्ष वृत्ति होवे तहा विषयोपिचेतन और वृत्चेतन का अभेद होवे क्योंकि वस्तुता चेतन का तो हमेशा अभेद ही है भेद है वह उपाधि के कारण है और जिन उपाधियों के कारण भेद है वे उपाधिया जब एक जगह आती है तो उपयोग का अभेद ही होता है तो यद्यपि इदमाकार प्रत्यक्ष वृत्ति बराबर जैसे रज्जु तक अंतकरण की वृत्ति नेत्र के द्वारा निकल कर गई है और सामान्य रूप से ज्ञान कुछ तो है उसको कहते हैं प्रत्यक्ष वृत्ति होवे तहा विषय पर चेतन मतलब रज्जुपय चेतन और इदमाकार वृत्तिप ही चेतन दोनों का विषय उपय चेतन और वृत्ति पेतन कावेद होवे बराबर उत्तरी से विषय और ज्ञान के उपादान का भेद कथन और अधिष्ठान का भेद कथन संभव नहीं ऊपर की शीर्षक में जो बात बताई थी वो ठीक नहीं है ठीक है ना क्यों क्या बताया था ऊपर ध्यान दीजिए तो उधर है सर्प रज्जु के ऊपर सर्प का क्या हुआ अध्यास और सर्प का ज्ञान का भी अध्यास है सर्प का अधिष्ठान बताया था रज्जुपई चेतन बराबर है और सर्प ज्ञान का अधिष्ठान इदम आकार उत्तपईत चेतन तो दोनों का अधिष्ठान भिन्न हुआ कि नहीं उसी प्रकार दोनों का उपादान कारण भिन्न है सर्प का उपादान कारण रज्जुपई चेतन आश्रित अज्ञान और सर्प ज्ञान का उपादान कारण इदम आकार उक्त्योपहि चेतनस्त अज्ञान तो दोनों का उपादान कारण भिन्न हुआ और दोनों का अधिष्ठान भी भिन्न हुआ किंतु शंका की जा रही है कि इस प्रकार के दोनों का अधिष्ठान भिन्न बताना और उपादान कारण दोनों का भिन्न बताना ठीक नहीं है बोलेंगे क्यों इसलिए कि अंतकरण की वृत्ति चक्षु के द्वारा निकलकर रज्जु तक गई बराबर तो रज्जु जो इदम पदार्थ उसके आकार आकार हुई तो इदम जो विषय है आदिमाकार वृत्ति ये दोनों एक जगह आ जाने के कारण उन दोनों में चेतन का तो आवे दइए अतः सर्प का जो अधिष्ठान है वही सर्प ज्ञान का क्या है अधिष्ठान और सर्प का जो उपादान कारण है कौन रज्जु चेतन आश्रित अज्ञा किंतु रजुपी चेतन का और इदमाकार वृत्ति चेतन का क्या हो चुका है अब एक अतः चेतन और रज्जुपयी चेतन दोनों एक होने के कारण उस रज्जुपयी चेतन के आश्रित रहने वाली जो अविद्या अर्थात इदमाकार उत्ती चेतन आश्रित रहने वाली अविद्या वो एक ही की है और वही सर्प और सर्प ज्ञान के लिए उपादान कारण है ऐसा कहना चाहिए तात्पर्य सर्प और सर्प दोनों के लिए अधिष्ठान भी एक ही बोलना चाहिए और उपादान कारण भी एक ही कहना चाहिए भिन्न भिन्न दोनों का अधिष्ठान और भिन्न भिन्न दोनों का उपादान कारण कहना ठीक नहीं शंका समझ में आई पंक्ति को देखिए या तो उत्तर से विषय और ज्ञान के उपादान का भेद कथन विषय और ज्ञान इन दोनों का उपादान कारण और अधिष्ठान इनका भेद कथन संभव नहीं ज्ञान के उपादान का भेद कथन और अधिष्ठान का भेद कथन संभव नहीं लग गया और सर्पाधिक विषय के अधिष्ठानते ज्ञान के अधिष्ठान को भिन्न मानोगे तो समझ लीजिए इतने के बावजूद भी भिन्न मानेंगे सर्प का अधिष्ठान अलग है और सर्प ज्ञान का अधिष्ठान अलग है तब तो दिक्कत आएगी क्या दिक्कत आएगी वो बता रहे और सर्पाधिक विषय के अधिष्ठान ते मिल गया ज्ञान के अभिन्न ज्ञान के अधिष्ठान को भिन्न मानोगे तो सर्पाधिकन के अधिष्ठान ज्ञानते बराबर सर्पाधिकन के अधिष्ठान अधिष्ठान सर्पाधिक का अधिष्ठान कौन है रज्जु स्थूल दृष्टि से तो सर्पाधिकन के अधिष्ठान ज्ञानते सर्पाधिकन के ज्ञान की निवृत्ति नहीं होगी जैसे रजु के ज्ञान से सर्प की निवृत्ति होती है कि नहीं रजत की निवृत्ति होती है क्या नहीं रजत की निवृत्ति किससे होगी जिस कल्पित पदार्थ का जो अधिष्ठान है उस अधिष्ठान के ज्ञान से उस कल्पित पदार्थ की क्या होती है निवृत्ति यहां पर आप सर्प का अधिष्ठान अलग मानोगे सर्प ज्ञान का अधिष्ठान अलग मानोगे सर्प का जो अधिष्ठान है उसके ज्ञान से तो सर्प की निवृत्ति हो जाएगी किंतु उसके ज्ञान से सर्प ज्ञान की निवृत्ति नहीं होनी चाहिए क्योंकि सर्प ज्ञान का अधिष्ठान आपने अलग माना है है, उत्ती है। नहीं कि हैकार होती चेतन माना है भिन्न हुआ किंतु ऐसा तो होता नहीं है एक के अधिष्ठान के ज्ञान से दोनों की निवृत्ति हो जाती है इसका मतलब दोनों का अधिष्ठान एक ही होना चाहिए ये कर रहे हैं। सर्पादि विषय के अधिष्ठान थे ज्ञान अधिष्ठान थे ज्ञान के अधिष्ठान को भिन्न मानोगे तो सर्पादिकन के अधिष्ठान ज्ञान थे बोल गया ना सर्पादिकन के ज्ञान की निवृत्ति होगी नहीं होगी कहे अपने अधिष्ठान के ज्ञान के अध्यस्त की निवृत्ति हो गए है ये नियम किसी भी अध्यस्त पदार्थ की निवृत्ति कब होती है जब उसके अधिष्ठान का ज्ञान होता है अपने अधिष्ठान के ज्ञान थे अध्यस्त की निवृत्ति होवे लग गया अन्य के अधिष्ठान ज्ञान थे अध्यस्त की निवृत्ति होवे तो अधिष्ठान दूसरा किसी अन्य अधिष्ठान का ज्ञान हुआ और दूसरे किसी की निवृत्ति मानेंगे तो क्या दिक्कत आएगी वो कह रहे अन्य के अधिष्ठान ज्ञान थे अध्यस्त की निवृत्ति होवे तो सर्प के अधिष्ठान रजु के ज्ञान थे अध्यस्त संसार की निवृत्ति हुई चाहिए जो संसार जो है वो भी अध्यस्त है ना उसकी भी निवृत्ति होनी चाहिए होता है क्या नहीं होता है अतः जिसका जो अधिष्ठान है उसके ज्ञान से उसकी क्या होती है निवृत्ति या तो एक के ज्ञान सर्वाधिक विषय और तीन के ज्ञान की निवृत्ति के अर्थ निवृत्ति के लिए दोनों का अधिष्ठान एक ही मानना योग्य तो है बराबर तो एक के ज्ञान से ही सर्वाधिक विषय की और उसके ज्ञान की क्या हो रही है निवृत्ति हो रही है अतः का दोनों का अधिष्ठान एक ही मानना चाहिए इनके ज्ञान की निवृत्ति के अर्थ दोनों का अधिष्ठान एक ही मानना योग्य है लग गया पुंति? शंका हुई उत्तर या शंका का यह समाधान है क्या <coughs> जहां एक वस्तु का उपाधिकृत भेद, भेद होवे तो उपाधि की निवृत्ति से अभेद होवे बराबर वस्तु एक है भेद है उसका भेद का कारण उपाधि और उपाधि की हुई निवृत्ति तब उपहित का क्या होता है अभेद। जैसे अभेदाश और गता। इनका भेद है उपाधि वृत्त वास्तविक भेद है क्या नहीं है और घट टूट गया मठ फूट गया तो उपहित का भेद है क्या नहीं उपहित जो आकाश वो तो एक ही है ना या शंका का यह समाधान है एक वस्तु का उपाधि भेद हो तो उपाधि की निवृत्ति से उपाधि की निवृत्ति हो गई तो उससे अभेदेगी और दोनों उपाधि एक देश में होवे तब भी उप का अभेद होवे है ये भी है दोनों उपाधि नष्ट हो जाती है तब भी उप का अभेद और दो उपाधि जिन उपाधियों के कारण भेद प्रतीत हो रहा है वो दो उपाधि एक देश में आती है तब भी उपहित का अभेद दोनों उपाधि एक देश में होवे तो भी उपहित का भेद होवे लग गया परंतु दोनों उपाधि की एक देश अस्तत्व से जहा उपहित का अभेद होवे मिला कुंती? ये दोनों दोनों शब्द लिखी परंतु दोनों उपाधि की दो उपाधि है एक देश में आ गई पर दोनों उपाधि के एक देश तत्व से दोनों उपाधि एक देश में आने के कारण एक देश तत्व से जा उपहित का क्या होता है अभेद हो धर्मी में पर भी एक ही धर्मी में, में। आगे क्या है तत्व।, तत्व है ना तत्व को काट दीजिए और लिखिए तत्व हा एक ही धर्मी में तत्व तत्व दो धर्म रहे जैसे एक आकाश का घट मट उपाधि भेद से भेद होवे आकाश एक है किंतु भेद घटाकाश मठ आकाश ऐसा भेद पर प्रति दो रहे कि? एक आकाश का घट मठ उपाधि भेद से भेद होवे तहा घट मठ के नाश्ते अभेद होवे है किंतु घट का भी नाश हुआ और मट का भी नाश हुआ तो का क्या है अभेद घट मठ के नाशते अभेदे और मठ देश में घट की स्थापन भी और मठ में ले आए किसको घट को, को मठ में लाकर रख दिया अब घटाकाश आकाश मठ आकाश का भेद है क्या नहीं तो भी भेद नहीं है तो भी उस एक ही आकाश में मठोपय तत्व घटोपय तत्व क्या है धर्म है पंक्ति दे रहे और मट देश में घट के ते भी घटाकाश मटाकाश में भेद रहे नहीं लग गया घटा का और मटाकाश में भेद रहे नहीं तो भी मतलब दोनों उपादी का भेद रहा नहीं अभी क्योंकि दोनों उपादी एक जगह आ गई घटा का घट आकाश मटाकाश में भेद रहे नहीं तो भी घटाकाश में घटोपई तत्व और मटा मटोपई तत्व दो धर्म आकाश एक है एक धर्मी जो आकाश उसमें दो धर्म कौन कौन घटोपय तत्व मठोपय तत्व ठीक तो भी घटा आकाश में घटोपय तत्व और मठोपय तत्व दो धर्म रहे हैं और धर्मी एक है धर्मी आकाश कितना है तथापि जितने काल शब्द तथा जितने काल घट मठ दोनों रहे उतने काल घटाकाश मटाकाश यह दोनों व्यवहार हो गए बराबर जब तक घट और मठ दोनों विद्यमान है बड़ी एक जगह है मठ में घट के लाकर कर घट ला, को लाके रखा है तो भी जितने काल घट मठ दोनों रहे उतने काल घटाकाश मटाकाश यह दोनों व्यवहार हो गए लग गया तो इसे उस प्रकार रज्जू आदि विषय देश में वृत्ति का निर्गमन काल में वृत्ति चली गई है कहा रज्जु देश में की वृत्ति नेत्र के द्वारा निकलकर चली गई कहा रज्जु में तो इसे रज्जु आदि विषय देश में वृत्ति का वृत्ति का निर्गमन काल में वृत्ति का क्या हुआ है निर्गमन चली गई है तब भी दोनों उपाधि जगह आ गई है कौन कौन जगह उपाधि आ गई अतः उपहित का भेद नहीं है तो जब तक उपाधि आए तब तक एक ही उपहित में दो धर्म रहेंगे बराबर वही तो इस विषय देश में वृत्ति के निर्गमन काल में वृत्तिपेतन से विषय चेतन का यद्यपि अभेद हो गया दोनों का भेद नहीं है क्या है तथापि दोनों उपाधि के सद्भाव थे दोनों उपाधि विद्यमान है एक जगह आ गई है किंतु दोनों है नष्ट नहीं हुई है बराबर रज्जु भी है मृत्यु भी है एक जगह आई हुई है तथापि दोनों उपाधि के सद्भावते मृत्युपई तत्व रज्जुपई तत्व दो धर्मा रहे बराबर एक ही चेतन में दो धर्म कौन-कौन रज्जुपई तत्व मृत्युपई तत्व दो धर्म रहे तीन में सर्पादिक विषय की अधिष्ठानता का सर्पादिक विषय का अधिष्ठान यदि वही एक ही है किंतु जो उस चेतनता का कौन? अवच्छेदी तत्व बराबर और सर्प ज्ञान का भी अधिष्ठान यदि भी वही चेतन है किंतु उस, उस चेतन में जो अधिष्ठानता है उस अधिष्ठानता का अवच्छेद कौन मृत्यु अतः उस धर्मों को लेकर दोनों के अधिष्ठान का भेद बताया सर्प का अधिष्ठान अलग ज्ञान का अधिष्ठान अलग वस्तुता देखा जाए तो अधिष्ठान जब तक उपाधि विद्यमान है तब तक वो धर्म युक्त वो धर्म माना जाता है ठीक पंक्ति को देखिए <स्था> <स्था> तीन में सर्पादिक विषय की अधिष्ठानता का विषय का अधिष्ठानता का अवच्छेद धर्म कौन है रज्जुपय तत्व है और सर्पादिकन के ज्ञान की अधिष्ठानता का अवच्छेद यद्यपि सर्प और सर्प ज्ञान का अधिष्ठान दोनों का अधिष्ठान एक ही चेतन है बराबर है, किंतु उस अधिष्ठानता का अवच्छेद धर्म भिन्न भिन्न है सर्प की तत्व सर्प ज्ञान का अधिष्ठानता तक अवच्छेदक मृत्युपी तत्व वही दिया है सर्पाधिकल के ज्ञान के अधिष्ठानता का अवच्छेद धर्म मृत्यु पी तत्व है इस रीति से सर्पाधिक विषय उपादान आज्ञान अंश की चेतन में अधिकरणता का अवच्छेद रज्जुपय तत्व है लग गया इस रीति से इस प्रकार सर्पादिक विषय उसका उपादान जो आज्ञान और उस आध्यान का जो अधिष्ठान कौन चेतन उसमें अधिष्ठानता का अवच्छेत धर्म कौन सा देखिए सर्वाधिक विषय मिल गया उसका उस कारण्ञान अंश की चेतन में अधिकरण था उस आध्यान का अधिकरण कौन है चेतन तो चेतन में अधिकरण था उस अधिकरणता का अवच्छेद कौन रज्जु पैतत्व शुद्ध चेतन व्यापक चेतन वह अधिकरण है क्या नहीं जो अधिकरण है वो कौन है पहित चेतन है अर्थात उसमें धर्म को अवच्छेद धर्म कौन हुआ रज्जु चेतन में अधिकरणता का अवच्छेद रज्जुपित्व है लग गया और भ्रांति ज्ञान उपादान भ्रांति ज्ञान तो सर्व ज्ञान उसका उपादान कारण जो अध्ययन उस आध्यान का जो अधिष्ठान चेतन उस चेतन में जो अधिकरणता या अधिष्टानता है उसका अवच्छेद धर्म कौन मृत्यु और भ्रांति ज्ञान उपादान का जो उपादान कारण कौन अध्ययन उस चेतन में क्या है अधिकरण था उस अधिकरणता का अवच्छेद कौन है मृत्यु पैतत्व है लग इतना इस स्थिति से एक देश में उपाधि के होने थे उपयुक्त का आवेद हुई भी उपाधि एक जगह आ गई है अतः उन उपाधियों में जो उपायित है उन दोनों उनका क्या है अभेद है कि नहीं चेतन एक ही है उपाधि के कारण भिन्न है जिन उपाधि के कारण भिन्न है वो उपाधि दोनों एक जगह आ गई तो उपहित चेतन, चेतन का क्या है अभेद इस रीति से एक देश में उपाधि के होने ते उपयुक्त का आवेद हुए भी धर्मन का भेद रहे तो भी उनके धर्म का क्या है याते मृत्यु उपहितत्वाव चिन्ह चेतन निष्ट अज्ञान अंश में ब्रह्म ज्ञान की उपादानता है इसलिए ब्रह्म ज्ञान का उपादान कारण कौन मृत्यु पहित चेतन निष्ट अज्ञान अंश उसी को अलग भाषा में बोल रहे हैं याते मृत्यु उपहितत्वाव चिन्ह मृत्यु उपहितत्व धर्म से जो अवाचिन्न चेतन निष्ट धर्म से अवचिन्न चेतन उस चेतन निष्ठ मत मतलब चेतन रहने वाला कौन आध्यान उस अंश में क्या है, की है। और रज्जुआपरी किसी चेतन अंश में भ्रम के विषय की उपादानता है भ्रम का विषय सर्व उपादान कारण आध्न उस आध्यायन का जो चेतन उस चेतन का अवच्छेद कौन रज्जु वही तत्व बराबर पंक्ति देखिए और रज्जु आदि विषय उपयी तत्व अवच्छेद मिल गया ना रज्जु आदि जो विषय विशे। उस विषय रूप उपाधि उपाधि ने अवच्छिन्न वही रज्जु आदि विषय उपही तत्वावच्छिन्न कौन चेतन चेतन उस चेतन में रहने वाली जो अज्ञान वह अज्ञान है उपादान कारण किसके लिए सर्प के लिए मतलब भ्रम का जो विषय है सर्प उसके लिए तो भ्रम ज्ञान का विषय जो सर्प उसके लिए उपादान कारण कौन हाँ तत्विन्न चेतन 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 अधिष्ठान है और उस चेतन निष्ठ आध्यान उपादान कारण किसके लिए सर्प त्वाव छिन्न जो चेतन अधिष्ठान है सर्प ज्ञान का और उपादान कारण उस चेतन में रहने वाला जो अज्ञान अंश <द्णाँश> वो उपादान कारण है किसके लिए सर्प ज्ञान <द्णाँश> के लिए और रजुआ दिखिक विषय चेतन तीसरी अज्ञान अंश में भ्रम के विषय की है लग गया तुत्युपित्व छिन्न चेतन में ज्ञान अधिष्ठा है बराबर मृत्यु जो Four不是. चेतन उस चेतन में क्या है ज्ञान की अधिष्ठानता अर्थात ज्ञान अयम सर्प इत्याक ज्ञान सर्प नहीं लेना ज्ञान सर्प ज्ञान उस सर्प ज्ञान का अधिष्ठान कौन मृत्यु चेतन वो क्या है अधिष्ठान किसके लिए सर्प ज्ञान के लिए भ्रम ज्ञान के लिए तो भ्रम ज्ञान के लिए अधिष्ठान कौन हुआ ृत्तिपत्विन्न चेतन अधिष्ठान और सर्प ज्ञान का उपादान कारण कौन चेतन निष्ट आज्ञान सर्प ज्ञान का त्वाद्णा, त्वाद्णा। उपादान कारण बराबर और सर्प का अधिष्ठान कौन रज्जुपैतत्वावचि चेतन सर्प का अधिष्ठान और सर्प का उपादान कारण कौन रज्जुपैत चेतन निष्ठ आज्ञान सर्प के लिए उपा उपाधान कारण हो गया देखिए तो इसे वृत्तिवचिन्न चेतन में ब्रह्म ज्ञान की अधिष्ठानता है लग गया और रज्जु आदि विषय उपरी तत्विन्न चेतन में बराबर रज्जु आदि जो विषय उस विषय उपरी तत्विन्न उसी चेतन में सर्पाधिक विषय की अधिष्ठानता है लग गया या प्रकार उपाधि के सद्भाव काल में जब तक उपाधि विद्यमान है उपाधि का जब तक नाश नहीं हुआ है या प्रकार के उपाधि के सद्भाव काल में एक देशस्त बराबर उपाधि के ना तो वाली दो उपाधि के होने थे प्रकार के उपाधि के सद्भाव काल में एक देशस्त दो उपाधि के होने थे बराबर एक देश में दो उपाधि विद्यमान होने के होने ते उप का भेद हुए भी चेतन उसका अभेद होने पर भी उपैत का अभेद हुए भी उपाधि पुरस्कार उपाधि मतलब उपाधि को लेकर उपाधि को पकड़कर उपाधि को सामने रखकर उपाधि के निमित्त से भेद व्यवहार भी होता है उपाधि पुरस्कार भी हो गए और भिन्न देश में उपाधि होवे तब केवल भेद व्यवहार होवे दोनों उपाधि अलग अलग जगह है तब तो भेद व्यवहार नहीं होता है और उपाधि एक जगह आने पर उपेत का भेद होने पर भी उपाधि को लेकर भेद व्यवहार हो सकता है उपाधि के धर्मों को लेकर का भेद हुई भी पुरस्कार हो गए लग गया और भिन्न देश में उपाधि होवे तब केवल भेद व्यवहार हो गए लग गया उपाधि की निवृत्ति होवे तब भेद व्यवहार हो गए नहीं और जब उपाधि की निवृत्ति होती है हो तब किसी प्रकार से भेद व्यवहार होता नहीं जो भी भेद होता है वह उपाधि के कारण उपाधि की निवृत्ति हुई तो तब भेद व्यवहार हो गए नहीं केवल अभेद व्यवहार हो गया है लग गया गढ़ भी फुट गया मठ भी टूट गया तो आकाश का भेद है क्या नहीं। भेद नहीं क्या है भेदेद या प्रकार से वृत्ति और विषय दोनों एक देशस्थ होवे दोनों एक जगह जब आ जाते तब तो दोनों एक देशस्थ होवे तब चेतन का भेद हुए भी दो विषयों में आया हुआ जो चेतन उसका होने पर भी या प्रकार के वृत्तियों और विषय दोनों एक देशस्थ हो गए तब चेतन का भेद हुए भी उपाधि पुरस्कार उपाधि को सामने करके उपाधि के निमित्त से पूर्व उक्त उपादान और अधिष्ठान का भेद कथन असंगत नहीं, नहीं? उपाधि के निमित्त से उपादान का भेद और अधिष्ठान का भेद कहा जा सकता है लग गया शंका का उत्तर दिया ना और स्वरूप में उपयुक्त का अभेद है स्वरूप सुरुपा, स्वरूपता देखा जाए तो उपयुक्त जो चेतन उसका क्या है हमेशा अभेद है स्वरूप में उपयुक्त का अभेद है या एक अधिष्ठान के ज्ञान थे सर्पाधिक विषय और तीन के ज्ञान की निवृत्ति भी संभव है क्योंकि स्वरूपता अधिष्ठान हाँ। चेतन एक ही अतः एक अधिष्ठान का ध्यान हुआ तो भी सर्प की और सर्वध्यान की निवृत्ति होने में कोई दिक्कत नहीं।, नहीं आती है लग गया चलिए। अब आगे क्या है भाई बड़ा विषय तो इसका विचार हम लोग कल नहीं करेंगे ठीक है ॐ उरः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते उरनस्य पूर्णमादः